अस्सलाम वालेकुम, मैं शातिन प्लम्बर। उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। ये देखिए घर में हम आए, नमी यहाँ पे बहुत ज्यादा है। ये देखिए घर में ये ड्राइंग रूम है, नया घर बना हुआ, अभी इस्तेमाल पे नहीं हुआ है। तो इसमें आप नमी चेक करें किस तरह है। अभी आपको एक दूसरी जगह दिखाते हैं, वहां पे इसकी आपको वजह भी बताएंगे किस वजह से नमी आई है। एक ये चेक करें, ये किचन है। किचन देखें अब इस्तेमाल, ये नया घर बना हुआ है, लेकिन इसमें आप नमी देखें कितनी ज्यादा है। इसका दूसरी जगह में भी दिखाते हैं, छोटा सा फॉल्ट है लेकिन बहुत बड़ा हो गया, नया घर किसी ने तबाही कर दिया है। तो ये आपको दूसरी साइड भी दिखाते हैं इसमें क्या फॉल्ट है। ये बेडरूम है, इसमें भी ये चेक करें। ये देखिए, ये ओपन एरिया है, इसमें आप चेक करिए कितनी ज्यादा नमी है। इसके ऊपर किचन है, किचन के अंदर नमी आ रही है। उसका फॉल्ट भी आपको दिखाते हैं, इसकी क्या वजह है। ये अभी हम ऊपर वाले फ्लोर पे आए, ऊपर वाले फ्लोर पे आप चेक करें, फर्श में सारा पानी फैला हुआ है। इसका फॉल्ट छोटा सा है, लेकिन वो बेहतियाती की वजह से इतना ज्यादा माली का नुकसान हो गया कि देखें एक काम होता है तसल्ली से नहीं किया, तो इसलिए इतना बड़ा फॉल्ट हो गया। उसको अगर वो उसको सही करते तो 1 मिनट का भी काम नहीं था। उसको बेहतियाती से किया, एहतियात नहीं की, ये बहुत बड़ा फॉल्ट बन गया। अभी आपको दिखाता हूँ इसमें फॉल्ट क्या है। फॉल्ट आप देखेंगे, आप बहुत छोटा सा फॉल्ट है, लेकिन आपने नुकसान देखा कितना बड़ा हो गया। ये अभी हम ऊपर फर्स्ट फ्लोर पे आए हैं, तो इसमें ये किचन में लीकेज है। ये आप चेक करें, नीचे सारा पानी है। अभी इसको दिखाता हूँ मसला क्या है। ये चेक करें, ये पानी गिर रहा है। ये अभी मैंने बंद किया, ये पानी बंद हो गया। अभी आपको दिखाता हूँ इसमें फॉल्ट क्या है। ये चेक करें, सीपी नोजल जो फट गई है। ये नॉर्मल अगर सेट आप अच्छा लगाते हैं, सीपी नोजल इसकी जो आप वो हल्के वाली लगाएंगे तो ये मसले आएंगे। इसका ये होता है कि एक तो सीपी नोजल को जो चेक करके लगाना चाहिए, इसके अंदर सुराख बहुत बारीक होते हैं। तो ये देखें अभी इसमें क्रैक है, वो सारा इतना इसने बहुत ज्यादा नुकसान कर दिया। फर्स्ट फ्लोर पे पूरे फर्श में पानी चला गया। उसके बाद ग्राउंड फ्लोर है पूरा, इसके ड्राइंग रूम, इसका बेडरूम, नीचे वाले किचन, वो सारा खराब हो गया। तो इस बराए मेहरबानी बहुत एहतियात किया करें। सीपी नोजल जब आप लगाते हैं, जब सेट आप अच्छा लगाते हैं तो सीपी नोजल भी अच्छी लगाएं। अगर आप सेट अच्छा लगाएंगे, टूटियां अच्छी लगाएंगे, सीपी नोजल अच्छी नहीं लगाएंगे, तो फिर भी आपको काम अच्छा नहीं होगा। जहाँ पे टूट जाए